इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ इंस्टाग्राम पर जो भी नोटिफिकेशन आ रहे हैं उनकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को आप सही कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो के अंदर जानेंगे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे नॉलेजफुल इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। अगर गाइस आप भी ये चीज़ करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे नॉलेजफुल इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। अगर आपके भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सही कैसे करें, तो इंस्टाग्राम पर क्लिक करके ऐप इन्फो पे जाना। ये आप मोबाइल की सेटिंग में जाकर भी जा सकते हैं। नोटिफिकेशन पे जाओगे तो यहाँ पर गाइस आपको साइलेंट होगा, उससे आपको सबसे पहले डिफ़ॉल्ट कर देना। ये डिफ़ॉल्ट कर दोगे तो गैस आपके जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो यहाँ पर आपको ट्यून आना स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे अदर ऐप सेटिंग में जाकर आप यहाँ पर रिंगटोन बज होगा ना, उसको भी आप यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना।